So welcome in today's class, and we have some really good questions that you people have asked. And although the recording is on, but you are absolutely free to use your mic, chat, whatever you want. Okay. So the first question that you have given me is from the topic of triangle, right? What basics are concept hai? और काफी important भी है. IIT 2002 में ये question आ रखा है. देखिए कितने आसानी से इसको कर सकते थे. The sides of a triangle are 3x plus 4y, 4x plus 3y, 5x plus 5y. X and y they are greater than 0, then the triangle is what? इसके पीछे एक simple सा logic use होता है. इसके पीछे का concept मैं पहले तुम्हें बताऊंगा. Concept क्या होता है? ध्यान से लिख लेना. Whenever you have any triangle, right? Let's call it triangle ABC. It is not necessarily a right angle triangle. ठीक है? मैंने हालांकि बना दिया, but it is not necessarily a right angle triangle. ABC are the vertices, right? Angle A के opposite जो side होती है, उसको small A से represent करते हैं. B के opposite जो side होती है, उसको small B से represent करते हैं. और C के opposite जो side होती है, उसको small C से represent करते हैं. ठीक है? Quite obvious in ABC में से, तीनों में से कोई एक side सबसे बड़ी होगी, right? अगर वो equilateral नहीं है तो, ठीक है? If this is not an equilateral triangle, then quite obvious, one of them would definitely be greater than the other two. ठीक है? तो जैसे यहाँ पे B largest हमें दिख रही है, ठीक है? तो let's say B is the largest. तो आप लोग ये वाली बात तो जरूर से जानते हो, that B square is equal to A square plus C square. That means the triangle is what? Right angle triangle. Right, the triangle is right angle triangle. You know this fact. I'm pretty sure. But if you move ahead, right, to learn two more new things at this stage, right? Whenever B square is less than A square plus C square, the triangle is acute angle triangle. And whenever B square is greater than A square plus C square, the triangle is obtuse angle triangle. So I hope you will remember this, and this is the key to deal with this question, right? एक और चीज जो हालांकि यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, right? अगर ये क्वेश्चन थोड़ा और ट्रिकी मैं अगर बना रहा होता तो मैं इसमें एक चीज और डाल देता, that it is not a valid triangle. ठीक है? तो I hope you remember, आपने 9th 10th class में ये theorem पढ़ी होगी, that sum of any two sides is always greater than the third side. Sum of any two sides is always greater than the third side. ठीक है? तो यहाँ पे वो चीज भी हमें चेक कर लेनी चाहिए कि कोई भी दो साइड का जो सम है वो थर्ड साइड से हमेशा बड़ा होना चाहिए. ठीक है? तो इस तरीके से जैसे ही आपने, अक्षित ने आंसर बता दिया, बिल्कुल सही बताया, द आंसर इज ऑब्ट्यूज, राइट? कंफर्मेशन हमें डेफिनेटली समृद्धि करेंगी. मेरा भी आंसर ऑब्ट्यूज ही है और कंफर्मेशन हमें समृद्धि, राइट? राइट. सो आओ देखो. तो ये बेटा बस इसी कॉन्सेप्ट को तुम्हें यूज करना था. इसमें सबसे बड़ा साइड कौन सा दिख रहा है? 5x plus 5y. हम इसका स्क्वायर चेक करेंगे बेटा. So it is going to be 25x square plus 25y square. और इसको स्क्वायर करोगे ना, स्क्वायर करो कितना हो जाएगा? 50xy. ठीक है? That is our c square कह लो या b square कह लो. Let's say this is b. ठीक है? तो b square की वैल्यू हमारे पास ये आ गई. अब अगर मैं a square plus c square करता हूँ बच्चों, a square plus c square करता हूँ, ध्यान से देखो, पूरी कैलकुलेशन मैं नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ इतना करता हूँ जितने में तुम्हें समझ में आ जाए. अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगा मुझे क्या मिलेगा? 9x square, 14y square और 24xy. यहाँ क्या मिलेगा? 16x square, 9y square, 24xy. ठीक है? तो 9x square और 16x square बना क्या बेटा? 25x square. Similarly, 25y square. 25y square. समझ में आ रही है बात समृद्धि? Yes, sir. और 24 हो गया आपके पास 48xy. तो आप आसानी से देख रहे हो that b square is greater than a square plus c square. That tells us what? That this is what? This is an obtuse angle triangle. So this is the concept. मैंने value putting से कर दिया. बहुत अच्छी बात है, value put करके कर लिया, बहुत अच्छी बात है. But ये इसके पीछे का concept है. अगर तुम्हें ये ध्यान रहता है तो और भी easy है. Is it okay, children? Yes, So that was your doubt and that's the solution. This is the concept behind that. I hope it is fine with everyone. Right, those who have joined late, you can update yourself from the second question. Right, or I have recorded also, so I'll upload this over the YouTube channel. So, you can see it. Question number next, that is question number fourth, right, that you have given me, x radii. Now, the first thing is to understand what x radii kya hota hai. Aapne se shayad kuch logon ko pata bhi hoga. Phir bhi main ek bar repeat karta hu. Yes, suppose karo tumhare paas koi sa bhi triangle hai, right? Any triangle.
I'm pretty sure you know that what is in radius. आपको ये पता है इन रेडियस क्या होता है. इन रेडियस को मैं दो तरीके से डिफाइन कर सकता हूँ. इधर आई से कि मैं एंगल बाइसेक्टर्स को राइट एंगल बाइसेक्टर यानी कि ये दोनों एंगल्स बराबर हैं. मैं एंगल बाइसेक्टर्स ड्रॉ करूँ और वो जो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ एंगल बाइसेक्टर्स होता है वो क्या होता है इन सेंटर होता है. और इसको अगर मैं सर्कल में कन्वर्ट करूँ तो ये जो आई एम सॉरी ये बहुत अच्छा नहीं बना पाया मैं बट आई होप यू अंडरस्टैंड ये सर्कल है क्या. ठीक है ये सर्कल कुछ ऐसा होना चाहिए ये सबको टच करना चाहिए. चलो थोड़ा ठीक ठीक हो गया. ठीक है तो ये तुम्हारा ये सर्कल है राइट. तो ये जो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ योर एंगल बाइसेक्टर्स दैट इज इन सेंटर. ठीक है वैसे एक सेंटर क्या होता है बेटा. अच्छा इन जैसे इन सेंटर होता है वैसे इन रेडियस भी होता है. जो इस सर्कल का रेडियस है दैट इज योर इन रेडियस जनरली वी डिनोटेड बाई स्मॉल आर. और अगर मैं कोई सर्कल ऐसा बनाता जो इसको एग्जैक्टली वर्टेक्स पे टच करता ठीक है वर्टिसेस पे टच करता तो ये सर्कल इसको मैं क्या बोलता सर्कम रेडियस. इसका जो रेडियस होता है वो कैपिटल आर होता है. ठीक है अच्छा इस यहाँ पे एक और चीज शायद आप जानते होंगे कि अगर मैं इस ट्रायंगल के एरिया की बात करूँ तो मैं कह सकता हूँ इट इज आर इंटू एस. ठीक है इट इज आर इंटू एस वेयर आर इज व्हाट द इन रेडियस. ठीक है उसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो मैं तुम्हें पहले बता रहा हूँ. ठीक है एंड दिस इज व्हाट दिस इज द सेमी पेरीमीटर. आई होप यू नो दैट दैट इज ए प्लस बी प्लस सी बाई टू. तब ये सब बच्चों वाली बातें हैं जो तुमने बचपन में पढ़ रखी हैं. ठीक है एंड आई होप यू रिमेम्बर ऑल दैट. तो एक चीज तो ये है जो तुम्हें शायद जरूर से आता होगा. ये मैंने अभी किसकी बात की इन सेंटर इन रेडियस की बात की और उसके रेफरेंस में जो एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने का फॉर्मूला होता है वो मैंने तुम्हें दिया. ठीक है अच्छा ये सोर्स जो भी है बेटा यहाँ पे इनको आर वन आर टू आर थ्री जहां से भी आपने ये लिया है यहाँ पे आर वन आर टू आर थ्री की जगह पे इनको आर ए आर बी और आर सी लेना चाहिए था. ठीक है क्यों ये मैं अभी तुम्हें एक्सप्लेन करता हूँ. अच्छा आइए एक्स सेंटर देखते हैं. जैसे कोई भी अगर तुम्हारा ट्रायंगल है बच्चों कोई भी ट्रायंगल है राइट. मैंने एक ट्रायंगल बनाया ये दिस साइड इज नॉट गुड. चलो इसको दोबारा क्रिएट करते हैं. लेट्स से ये ट्रायंगल है. ठीक है तो ट्रायंगल में कोई भी दो साइड अगर आप प्रोड्यूस कर दो. लेट्स से मैं ए बी और ए सी को प्रोड्यूस करता हूँ and I am pretty sure you know that this side is what इसको हम लोग क्या बोलते हैं small a से represent करते हैं. a के opposite जो side होती है उसको small a से represent करते हैं. जब आप ये जो external angles हैं जब आप इनका bisector draw करोगे इस angle का bisector draw करोगे ठीक है जब आप इनका bisector draw करोगे तो ये जिस point पे intersect करते हैं इस चीज को x center बोलते हैं. the point of intersection of external bisectors is called x center. और इस center से जो circle बनती है which touches all the three sides, the produced side and the third side, BC, ठीक है जो इन सबको टच करती है इसको हम लोग एक्स सर्कल कहते हैं बेटा. दिस इज कॉल्ड एक्स सर्कल. ठीक है और इसका जो रेडियस होता है इसी को एक्स रेडियस कहा जाता है. ठीक है अब क्योंकि ये तुम्हारा साइड ए के अपोजिट है क्योंकि ये साइड ए के अपोजिट है तो इसको स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में आर ए कहा जाता है. यही वाली चीज जब आप इधर इसको प्रोड्यूस करके बना रहे होते और इसका एंगल आपने बाइसेक्टर लिया होता और यहाँ पे आपने एक सर्कल बनाया होता और इसका आप रेडियस चेक करते तो ये बी के अपोजिट है तो इसका रेडियस कितना होगा आर बी होगा. ठीक है द फर्स्ट थिंग वाज टू मेक यू अंडरस्टैंड व्हाट इज इन रेडियस व्हाट इज एक्स रेडियस व्हाट इज इन सर्कल व्हाट इज एक्स सर्कल. फर्स्ट थिंग इज टू डेवलप द बेसिक कॉन्सेप्ट्स दैट इज रिक्वायर्ड टू डील विद द क्वेश्चन. ठीक है मैंने तुम्हें इन रेडियस के रेफरेंस में एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला बताया. ठीक है एक्स रेडियस के रेफरेंस में भी एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है. ठीक है व्हाट इज दैट अगर मुझे यही सपोज करो यही ट्रायंगल है और मैंने यहाँ इसके रिस्पेक्ट में इधर एक्स सेंटर क्रिएट कर लिया राइट. इधर एक्स सेंटर क्रिएट कर लिया इधर कहीं पे ये इधर मिल रहे हैं राइट समवेयर हियर राइट. एक्स सेंटर है यहाँ कहीं पे मिल रहे हैं और ये सर्कल जो है ये ऐसे टच कर रही है. ठीक है इट इज टचिंग ऑल द थ्री साइड्स को ये टच कर रही है ये दोनों प्रोड्यूस साइड और वो एक्चुअल साइड. तो इसका जो रेडियस है ए के अपोजिट है तो मैं इसको क्या बोल रहा हूँ इसको आर ए बोल रहा हूँ. तो एरिया ऑफ द सेम ट्रायंगल जो ट्रायंगल अभी हमने निकाला था राइट उसको मैं क्या लिखूंगा एरिया ऑफ द ट्रायंगल इज इक्वल टू द एक्स रेडियस व्हिच इज आर ए इन दिस पर्टिकुलर केस राइट इनटू एस माइनस ए. एस इज व्हाट द सेमी पेरीमीटर ए इज व्हाट द लेंथ ऑफ दिस साइड बी सी दैट इज लेंथ ऑफ द साइड दैट इज अपोजिट टू वर्टेक्स ए. क्वाइट ऑब्वियस ठीक इसी तरीके से इसको मैं आर बी इंटू एस माइनस बी भी बोलूंगा बेटा. इसको मैं RC
इनटू एस माइनस सी भी बोलूंगा. सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट बिहाइंड द क्वेश्चन. इफ यू नो ऑल दिस, दिस क्वेश्चन वाज हार्डली अ मिनट क्वेश्चन, नॉट इवन अ मिनट क्वेश्चन, राइट? तो अगर आपको इतनी सी बात पता थी तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी था. यहाँ तक अगर बेसिक्स क्लियर है तो मैं इस क्वेश्चन को स्टार्ट करूँ एक्सप्लेन करना. एक्सक्यूज मी सर. बोलो बेटा. सर ये जो आपने एक्स रेडियस के फॉर्मूला से जो हमें ट्रायंगल का एरिया बताया है, दैट इज फॉर द ओरिजिनल ट्रायंगल और द ट्रायंगल दैट वी हैव फॉर्मड विद द एक्स रेडियस. दिस इज द ओरिजिनल ट्रायंगल बेटा. एक्चुअली वी हैव नॉट फॉर्मड एनी ट्रायंगल, राइट? दिस इज नॉट अ फॉर्म. वी आर रादर फॉर्मिंग अ सर्कल. एक्स सेंटर इज द सेंटर ऑफ द सर्कल दैट वी हैव क्रिएटेड बाय यू नो बाय गेटिंग द एंगल बाइसेक्टर्स ऑफ द एक्सटर्नल एंगल. ठीक है, दिस इज द एक्स सेंटर. दिस पॉइंट इज द एक्स सेंटर. ठीक है, ये आपका एक्स सेंटर है. ओके, और एक्स सेंटर से ये जो आप सर्कल क्रिएट करते हो, इस सर्कल का जो रेडियस होता है, दैट इज योर एक्स रेडियस. ये जो एक्स रेडिया वर्ड जो यूज किया गया है, पहले समझ में आना चाहिए ना कि एक्स रेडियस होता क्या है. ठीक है, तो दिस इज योर एक्स रेडियस. ठीक है, अब यहाँ पे इसको, अब ये जो ए के अपोजिट है इस एक्स रेडियस को आर ए बोलते हैं. जो बी के अपोजिट है यहाँ पे जब मैं ड्रॉ करूंगा तो यहाँ पे जो मेरे पास रेडियस आएगा वो क्या होगा, आर बी होगा. तभी मैंने बोला ये आर वन आर टू आर थ्री की जगह पे स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में, बिकॉज यहाँ पे भी इन्होंने ए बी सी लिखा है. तो या तो इनको साइड लिखना चाहिए था फर्स्ट साइड, सेकंड साइड, थर्ड साइड. अब अगर ए बी सी लिखा है तो इनको बोलना चाहिए था आर ए आर बी और आर सी. तो आपको बात समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ? यस सर. ठीक है, सो दिस वॉज द बेसिक कॉन्सेप्ट. वंस यू आर क्लियर विद दिस, ये क्वेश्चन देखो कितनी आसानी से होगा. राइट, आई एम रेजिंग द स्क्रीन नाउ. इफ यू वॉन्ट टू टेक अ स्क्रीन शॉट और इफ यू हैव रिटन, दैट्स गुड. सो लेट्स सी, इन दिस क्वेश्चन हमें ए बी और सी के बीच में रिलेशन एस्टेब्लिश करना है, क्योंकि बेटा ट्राइंगल तो वही है तो एरिया तो सबका बराबर ही है और एस बी यानी कि सेमी पैरामीटर भी बराबर होगा. तो एरिया ऑफ ट्राइंगल के बारे में हमें ये रिलेशन अभी अभी हमें पता लग चुका है दैट दिस इज आर ए इंटू एस माइनस ए और वी से दैट इट इज आर बी एस माइनस बी और वी से दैट इट इज आर सी S माइनस सी. करेक्ट बच्चों? अब देखो आर ए के बारे में मैं क्या लिख सकता हूँ, आर ए के बारे में कह सकता हूँ इट इज एरिया ऑफ द ट्राइंगल ओवर एस ए. क्यों कह रहा हूँ? बिकॉज मुझे आर ए आर बी आर सी के रिलेशन दे रखा है, तो मैं इसलिए इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहता हूँ. जो दे रखा है मैं वो चीज आपके सामने लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना. बहुत ईजी क्वेश्चन था, इट वॉज जस्ट आई वुड से एनालिटिकल क्वेश्चन, देर इज नो कैलकुलेशन इन्वॉल्व इन दिस क्वेश्चन. अगर तुम्हें ये बेसिक नॉलेज थी तो ये क्वेश्चन शायद 15-20 सेकंड में भी तुम कर लेते. राइट, ओनली थिंग वाज कि ये चीज तुम्हें पहले से पता होनी चाहिए थी, राइट, जो जनरली हम लोग स्कूल में नहीं पढ़ते. ठीक है, तो ये आर ए इज ग्रेटर देन आर बी इज ग्रेटर देन आर सी दैट इज गिवन टू अस. राइट, अब यहाँ पे अगर मैं इनके बीच का ये रिलेशन जो हमें पता लग चुका है वो अगर मैं रखूं, तो ये ट्राइंगल यहाँ पे नीचे क्या आएगा, एस माइनस ए. यहाँ क्या आ जाएगा, ट्राइंगल एस माइनस बी. और यहाँ पे आएगा क्या मेरे पास, ट्राइंगल एस माइनस सी. Triangle is nothing but the area. S is the semi-perimeter. A is the length of the side A. B is the length of the side B. And C is the length of side C. अब समझने की बात ये है. Numerator is constant everywhere. S is constant everywhere. Right? तो ये वाली जो fraction है, ये जो triangle upon S minus A, triangle upon S minus B, triangle upon S minus C, अगर ये चीज increase, decrease हो रही है, right? ये वाली fraction, ये highest कब है? When the denominator is the least. When the denominator is the least. और मैं एस में से कुछ सब्सट्रैक्ट कर रहा हूं तो कोई बड़ी चीज सब्सट्रैक्ट करूंगा तभी तो वो लिस्ट होगी. तो यहां से मैं इस कंक्लूजन पे स्ट्रेट अवे आ जाऊंगा दैट ए इज ग्रेटर देन बी इज ग्रेटर देन सी. दैट मींस ऑप्शन नंबर 1 इसमें सही आंसर होना चाहिए. समृद्धि, यू आर देयर टू कंफर्म. आई डोंट नो द आंसर. यस सर. लॉजिक समझ में आ रहा है? यस सर. ठीक है, तो दैट वाज अगेन अ गुड क्वेश्चन बेस्ड ऑन अ बेसिक कॉन्सेप्ट. इफ दैट इज क्लियर द क्वेश्चन वाज एक्सट्रीमली इजी, हार्डली 15-20 सेकंड्स क्वेश्चन. ओके, पीरियोडिसिटी के ऊपर क्वेश्चन है. अगेन पीरियोडिसिटी भी जो है ये भी हम लोगों ने नहीं पढ़ी है. राइट, क्योंकि जनरली ये सब चीजें आपके स्कूल एग्जाम में आती ही नहीं है. राइट, ये क्वेश्चन आपको सिर्फ और सिर्फ कॉम्पिटिशन में मिलते हैं. तो अब इसके लिए पीरियोडिसिटी के बारे में थोड़ा सा मुझे आपको बेसिक नॉलेज देना पड़ेगा, जैसे लास्ट हर क्वेश्चन के लिए मैं आपको बेसिक नॉलेज देता हुआ चल रहा हूँ. यहाँ पे भी थोड़ी बेसिक नॉलेज देने की कोशिश करता हूँ. ध्यान से देखो, आईआईटी जेई के सिलेबस में तुम्हारे पास जो पीरियोडिक फंक्शंस जो तुम्हें पढ़ने हैं, राइट, वो मैं पहले लिख देता हूँ. सो दैट सी यू शुड बी वेरी क्लियर एग्जैक्टली तुम्हें क्या पढ़ना है, उसको कैसे पढ़ना है. ठीक है,
है ना, सिलेबस क्या है, उसको कैसे करना है, सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए। तो आईआईटी जेई के सिलेबस में जो पीरियोडिक फंक्शंस तुम्हें पढ़ने हैं, उसमें सिर्फ दो तरह के फंक्शंस हैं तुम्हारे पास। एक है तुम्हारे पास ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस, ठीक है, ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस, एंड द अदर इज फ्रैक्शनल फंक्शन, फ्रैक्शनल फंक्शंस, ठीक है। इसके क्वेश्चंस तुम्हें आईआईटी जेई में भी मिलेंगे और एनडीए में भी मिलेंगे, और भी जो इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उन सब जगह पे तुम्हें जरूर से ये ऐसे क्वेश्चंस तुम्हें डेफिनेटली मिलेंगे, ठीक है। बस स्कूल एग्जाम में नहीं मिलेंगे, बाकी हर जगह मिलेंगे, राइट, एवरीवेयर एल्स यू विल गेट दिस। तो सबसे पहली चीज क्या भाई, पीरियोडिक फंक्शंस कौन से होते हैं? तो फंक्शंस हम लोगों ने पढ़ रखा है बेटा, फंक्शंस के बारे में हमने क्या पढ़ा है कि कोई भी फंक्शन है, राइट, इट इज डिफाइंड फ्रॉम अ डोमेन टू अ यू नो कोडोमेन। तो पीरियोडिक फंक्शंस फिलहाल ये होते हैं कि कभी भी अगर f ऑफ x प्लस टी इज इक्वल टू f ऑफ x है, तो इसको इसको हम लोग पीरियोडिक फंक्शन बोलते हैं, और इसकी जो पीरियोडिसिटी होती है उसको t कहते हैं, ठीक है। उसके पीरियोडिसिटी को क्या कहते हैं? t कहते हैं। अगर बिल्कुल साधारण भाषा में तुम्हें समझाऊं, पीरियोडिसिटी क्या होती है कि कितने वैल्यू के बाद वो चीज अपने आप को रिपीट करेगी, राइट। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं टू मेक थिंग्स वेरी इजी टू यू, लेट्स से जो तुम्हें बहुत अच्छे से पता है वही ले लो, fx is equal to sin x ले लो। तो तुम्हें मालूम है कि fx is equal to sin x है, राइट। अब ये चीज रिपीट कब होती है? क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि f of x plus 2 pi is also sin x? Can I say that? Yes or no? Yes, I can say that. ठीक है? तो periodicity of sin x is what? It is 2 pi. Similarly, periodicity of cos x is what? It is 2 pi. Periodicity of tan x is what? It is pi. मैं बात बात में तुम्हें ग्राफ बनाना शुरू कर देता हूँ। तुमने देखा होगा मेरी हैबिट है, जैसे कुछ ऐसे सामने दिखता है मैं उसको ग्राफ बनाना शुरू कर देता हूँ, राइट। ये हैबिट अगर तुम्हें भी आ जाए, स्पेशली जो लोग जेई और कॉम्पिटिशन की तरफ सोच भी रहे, तो ये बहुत अच्छी हैबिट होगी, राइट। अगर आप ग्राफ बनाना सीख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग उस फंक्शन की बहुत अच्छी है, तभी आप ग्राफ बना पाओगे, अदरवाइज आप बना ही नहीं सकते, राइट। आपने रटाफिकेशन कर रखा तो आप ग्राफ नहीं बनाओगे, आप सीधे आंसर लिख सकते हो रट के, ठीक है। तो सबसे पहली चीज ये कि पीरियोडिक फंक्शंस क्या होते हैं, राइट। ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शंस में हमारे पास पीरियोडिक फंक्शन में मैंने आपको बताया कि साइन एक्स की पीरियोडिसिटी हमारे पास है 2 पाई, कॉस एक्स की भी है हमारे पास 2 पाई, टेन एक्स की हमारे पास होती है पाई, और अगर साइन एक्स कॉस एक्स की जो होती है वही उसके इनवर्स, यानी कि जस्ट अपोजिट, रेसिप्रोकल की इनवर्स कहना तो गलत होगा, उसका रेसिप्रोकल मैं कहूंगा। साइन एक्स का रेसिप्रोकल हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा? कॉसेक एक्स, इसका भी 2 पाई होता है, और sec x का, cos x का हमारे पास क्या हो जाएगा? sec x, ठीक है। tan x का क्या हो जाएगा? cot x। obviously बात है, अगर tan x pi पे रिपीट होता है तो उसका इनवर्स भी pi पे ही रिपीट होता है। sin x अगर हमारा 2 pi पे रिपीट होता है तो cos x भी 2 pi पे रिपीट होगा। तो ये बेसिक चीजें हैं जो तुम्हें पता होनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे सपोज करो फ्रैक्शनल फंक्शन की बात करते हैं, ये तुमने क्लास 11th में जरूर पढ़ा होगा, एनसीईआरटी में नहीं, मेरे ख्याल से आरडी शर्मा में दे रखा है, राइट। fx is equal to ऐसे braces में represent करते हैं modulus x, right? modulus नहीं बोलेंगे इसको, fractional function बोलेंगे, ऐसे curly brackets में represent करते हैं, ठीक है? this is what fractional function। इसकी value हमेशा 0 से लेके 1 के बीच में होती है। example देके बताता हूँ, जैसे suppose करो मैं बोल रहा हूँ तुमसे कि बताओ f of 2.1 कितना होगा, f of 2.1 कितना होगा, तो आप इसका answer दोगे it is 0.1, ठीक है, it is 0.1। I would suggest कि आप जब आपको बोलना हो थोड़ा सा मुझे बता दिया करो कब बोलना है, तो उससे थोड़ा इजी हो जाएगा मुझे सुनना, right? That will be 0.9। अगर मैं आपसे बोलूँ बताओ f of 10 कितना होगा, that is nothing but 0, because there is no fractional part। जैसे greatest integer function होता है वैसे ही fractional function भी function होता है। greatest integer function में हमारे पास output क्या आता है? Integer। fractional function में हमारे पास output क्या आता है? The fractional part, the decimal part। यहाँ पे decimal part नहीं है तो ये 0 है, 2.1 है तो इतना है। बट हाँ, नेगेटिव में ध्यान रखना, अगर तुम्हारे पास मान लो -9.1 का फ्रैक्शनल फंक्शन पूछा गया है, तो -9.1 का अगर फ्रैक्शनल फंक्शन है बेटा, तो ये चीज तुम्हारे पास जो आएगी, बिकॉज फ्रैक्शनल फंक्शन हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही देता है, ठीक है। तो ये चीज जो तुम्हारे पास आएगी, अब देखो मैं इसको मैं थोड़ा सा तुम्हें एक्सप्लेन कर देता हूँ। -9.1 है तो तुम इसको कैसे देखोगे? तुम इसको देखोगे -9 and -0.1, ऐसे लिख सकते हैं ना। मैंने बोला जो फ्रैक्शनल फंक्शन का आउटपुट होगा वो हमेशा पॉजिटिव होता है, बाय सिंपल बाय डेफिनेशन ऑफ दैट, ठीक है। तो मैं इसमें -1 और +1 कर देता हूँ। -1 किया तो ये -10 बन गया, और +1 मैंने इसमें ऐड किया तो ये 0.9 बन गया, ठीक है। तो इसका -9.1 का जो फ्रैक्शनल पार्ट होगा वो मेरा कितना होगा? 0.9 होगा, ध्यान रखना,
ठीक है, तो कभी भी अगर नेगेटिव में है तो ये करना मत भूलना, अगर तुम पॉइंट वन लिख देते हो तो दैट इज रॉन्ग, ओके, सो बी वेरी क्लियर ऑन दैट कि आपका फ्रैक्शनल पार्ट हमेशा ये होता है। अगर फ्रैक्शनल पार्ट का मैं तुम्हें थोड़ा सा, क्योंकि ये सैटरडे हम लोग जेई स्पेसिफिक क्लास रखते हैं, तो मैं थोड़ा ज़्यादा डिटेल में जाते हुए बिल्कुल भी हेजिटेट नहीं करूँगा, राइट, बाकी क्लासेस में मैं अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर लेता हूँ कि हाँ भाई चलो कुछ बच्चे हैं जिनका फोकस सिर्फ बोर्ड पे, बट हाँ सैटरडे को हमारे पास कोई लिमिट नहीं, राइट, वी कैन गो टू एनी एक्सटेंट, यू कैन गो टू एनी एक्सटेंट, आई कैन गो टू एनी एक्सटेंट, राइट, वी आर अलाउड टू रीच आवर पोटेंशियल, ठीक है। अच्छा, तो मैं अभी फ्रैक्शनल फंक्शन की बात कर रहा था, ये फ्रैक्शनल फंक्शन लाइन थोड़ी टेढ़ी बन गई है, बट तुम इसको समझो कि सीधी है, ठीक है, दैट इज योर एक्स एक्सिस, दैट इज योर वाई एक्सिस। फ्रैक्शनल फंक्शन में ग्राफ कुछ ऐसा सा होता है, राइट, कुछ ऐसा सा होता है, ठीक है, इसका जो आउटपुट है वो हमेशा जीरो से वन के बीच में रहेगा, चाहे एक्स की वैल्यू जो मर्जी है, नेगेटिव है, पॉजिटिव है, व्हाटएवर इट इज, ठीक है। और यही रीजन है कि मैंने बता दिया ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन का 2π और π कब कब होगा, और जो तुम्हारा फ्रैक्शनल फंक्शन है उसकी तुम्हारी पीरियोडिसिटी कितनी हो जाएगी, उसकी पीरियोडिसिटी तुम्हारे पास हो जाएगी 1, राइट, द पीरियोडिसिटी ऑफ फ्रैक्शनल फंक्शन इज व्हाट, 1, व्हाई, बिकॉज आफ्टर एवरी 1 इट रिपीट्स, वैल्यूज रिपीट हो रही है, ठीक है। अगर मैं बोल रहा हूँ कि f ऑफ 3.1 कितना होगा, तो वो हमारा 0.1 होगा, अगर मैं 1 इसमें ऐड कर दूं f ऑफ 4.1 तो ये कितना होगा, ये भी 1 होगा, यानी x प्लस t, तो यहाँ t की वैल्यू कितनी है बेटा, 1 है कि नहीं है, डेफिनेटली है, ठीक है। तो हमने इस बात को समझा कि जब कभी भी कोई भी फंक्शन, तुम्हारे सिलेबस में सिर्फ ये दो चीजें हैं, बी वेरी कॉन्फिडेंट, ठीक है, पीरियोडिसिटी में कोई तीसरी चीज तुम्हें नहीं मिलने वाली, यही दो चीजें मिलेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन, फ्रैक्शनल फंक्शन, दैट इज ऑल, ठीक है। यू कैन बी वेरी श्योर कि लॉगरिथमिक फंक्शन इज नॉट पीरियोडिक, राइट, यू कैन ऑलवेज बी श्योर कि अगर आपके पास कोई भी अल्जेब्रिक फंक्शन होता है, इट इज नॉट पीरियोडिक, ठीक है, इन चीजों को लेकर के आप हमेशा श्योर हो सकते हो। कुछ और बेसिक बातें बता दूं, हालांकि इतनी नॉलेज काफी है जो क्वेश्चन समृद्धि ने दिया उसको डिस्कस करने के लिए, बट स्टिल क्योंकि हम पीरियोडिसिटी कर रहे हैं और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपके साथ और डिस्कस कर लेता हूँ, विच इज इंपॉर्टेंट फॉर अदर क्वेश्चंस ऑफ पीरियोडिसिटी। जैसे ध्यान रखने वाली बातें मैंने इधर राइट साइड पे लिख दी थी, आई होप आपने लिख ली होंगी, राइट, उसको मैं एक बार वर्बली रिपीट कर देता हूँ, साइन एक्स, कॉस एक्स, साइन का उल्टा कॉसेक और कॉस का उल्टा सेक, इन सबकी पीरियोडिसिटी कितनी बताई मैंने तुम्हें, 2π, टैन और कॉट की पीरियोडिसिटी कितनी बताई, पाई, और फ्रैक्शनल फंक्शन का मैंने पीरियोडिसिटी कितना बताया, 1, ठीक है। अभी तक मैंने इतनी काम की बातें आपको बताई हैं, और जो पीरियोडिक फंक्शन होता है उसकी बेसिक डेफिनेशन क्या होती है मैंने ये बात बताई, ठीक है, दैट वाज अ क्विक समरी ऑफ व्हाट वी हैव डन इन पीरियोडिसिटी। नाउ अगर पीरियोडिसिटी में थोड़ी और इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताऊं, जैसे सपोज करो कई बार ऐसा भी होता है कि तुम्हारे पास दो फंक्शंस हैं, राइट, fx प्लस gx, राइट, fx प्लस gx, और यहाँ पे माइनस में है, राइट, दैट इज कैन बी वन कंडीशन, प्लस माइनस हो सकता है, या फिर तुम्हारे पास इस तरह के फंक्शन हो सकते हैं fx into gx। ध्यान रखना बेटा इस छोटी सी डिस्कशन के बाद पीरियोडिसिटी के क्वेश्चन तुम कहीं से भी ट्राई कर लेना, तुमसे होंगे, किसी भी लेवल के, एडवांस लेवल तक के चले जाना, तुमसे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे पीरियोडिसिटी पे, ठीक है। fx into gx है, तुम इसको यहाँ पे डिवीजन में ले लो, fx upon gx ले लो, ठीक है। आप इन सब में कभी भी अगर आपसे पूछा गया कि बताओ व्हाट इज द पीरियड ऑफ दिस फंक्शन, अगर तुम्हारे पास कोई इस तरह का फंक्शन है, fx है, ठीक है, पता लग गया तुम्हें, sin x है तो क्या हो गया, cos x है तो क्या हो गया, ये सारी चीजें पता लग गई। लेकिन अगर ये प्लस में दो अलग अलग फंक्शंस आ गए, राइट, एक जगह पे तुम्हारे पास sin x है, दूसरी जगह पे मान लो cos 2x है, या फिर मॉडुलस है, या फिर स्क्वायर है, दो चीजें होती हैं, ठीक है, जो अभी हम उस क्वेश्चन में भी देखेंगे, ठीक है। तो वहां पे ध्यान रखना, मान लो अगर fx का पीरियड t1 है और इसका पीरियड t2 है, ठीक है, सेम इज द केस विद अदर टू एग्जांपल्स, कि अगर मल्टीप्लिकेशन में है या डिविजन में है, तो इस कंबाइंड फंक्शन का जो हमारे पास क्वेश्चन में है, प्लस माइनस है, मल्टीप्लिकेशन है या डिविजन है, राइट, उसका अगर हमसे पूछा गया कि भैया बताओ व्हाट इज द पीरियड ऑफ द एंटायर फंक्शन, यू वुड से इट इज द एलसीएम ऑफ t1 एंड t2, यानी जो इनके रिस्पेक्टिव पीरियड्स हैं उनका जो एलसीएम होगा, दैट इज गोइंग टू बी द आंसर फॉर दैट, ठीक है, यू कैन नोट इट डाउन, राइट। ये पीरियोडिसिटी एक अलग से टॉपिक डाल देना, जिसमें मैं तुम्हें काफी इन डिटेल जितनी चीजें मुझे आती है मैं सब कुछ तुम्हें पास ऑन करने की कोशिश कर रहा हूँ, और मेरा ये मानना है इस सेशन के बाद फिर आप क्वेश्चन ट्राई कीजिएगा, आपसे 90% क्वेश्चन एटलीस्ट होंगे, ओके, अ फ्यू मोर थिंग्स, राइट, जिससे कि तुम्हें क्वेश्चन करने में हेल्प मिलेगी, उसकी बात भी मैं यहीं पे करूंगा। जैसे सपोज करो बेटा तुम्हारे पास कोई भी फंक्शन है fx, और इसका पीरियड तुम्हें मालूम है t है, तो अगर तुम्हारे पास कोई फंक्शन आ गया f ऑफ ax, तो ध्यान रखना इसका पीरियड हमेशा t अपॉन a हो जाता है। कहने का मतलब है
अगर हमारे पास sin x का पीरियड हम लोग जानते हैं 2 पाई होता है, ठीक है, द पीरियड इज 2 पाई। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि बताओ sin 3x का पीरियड कितना होगा, तो आपको बोलना चाहिए सर इट इज 2 पाई बाय 3, बिना किसी टेंशन के, ठीक है। तो ये बेसिक बातें आपको ध्यान रखनी है। एक दो चीज और अभी रहती है जो मुझे जरूर से डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि पीरियोडिसिटी इससे आगे कुछ नहीं आएगा, तो एक दो चीज और डिस्कस करूंगा। जैसे सपोज करो कभी क्या होता है पावर दे देते हैं, राइट, पावर पार दे देते हैं, दे इंक्रीज द पार, जैसे कि साइन एक्स है, राइट, साइन एक्स है, और साइन एक्स में जो है उन्होंने पार दे दिया एन, ठीक है। तो साइन एक्स का तो हमें पीरियड मालूम है, व्हाट इज दैट, द पीरियड इज 2 पाई, राइट। अब एन जो है अगर तुम्हारा ऑड है, एन क्या है, ऑड है, अगर एन ऑड है बेटा तो इसका पीरियड 2 पाई ही रहेगा, बट एन अगर इवन हो जाएगा, ठीक है, इसके पीछे का अगर तुम्हें रीजन समझना है तो मैं रीजन भी दे सकता हूँ, कोई टेंशन नहीं है, बट फिर ये ध्यान रखना कि डाउट्स रह जाएंगे, पीरियोडिसिटी हो पाएगी पूरी, ठीक है। तो फिलहाल ये नोट्स तो अपने तैयार रखना, क्वेश्चंस ट्राई करना, जहां ना समझ में आए यू कैन ऑलवेज गेट बैक टू मी, नो प्रॉब्लम, ठीक है। एन अगर ऑड है तो इट विल रिमेन 2 पाई, एन अगर इवन है इट विल बी चेंज टू पाई, सिमिलरली, राइट। ये चीज मैंने किसके लिए बताई, साइन एक्स के लिए बताई, सेम थिंग वुड बी एप्लीकेबल फॉर कॉस एक्स, sec x as well as cosec x, ठीक है। हाँ, अब बात आपके माइंड में ये आनी चाहिए कि सर tan का क्या होगा, राइट, tan का बेटा अगर आप tan x की पावर n करोगे तो वो हमेशा, बेटा आई एम बिजी इन द क्लास, बाद में आओ, ठीक है, माई सन इज वेरी नॉटी, अब मैं आजकल मैंने डोर बंद कर दिया ना तो वो बाहर से परेशान कर रहा है, सो दिस इज पाई, राइट। अब n की वैल्यू चाहे ऑड है या फिर इवन है, ये tan x के केस में दिस विल रिमेन पाई, ठीक है, दिस विल रिमेन पाई, ठीक है। इसके पीछे का लॉजिक कभी भी अगर आपको समझना हो आप मुझे बताना, मैं इसके लिए एक अलग से क्लास लेनी पड़ेगी मुझे, ठीक है, तो मैं अलग से क्लास लेके तो मैं बता दूंगा क्यों ऐसा होता है, राइट। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये वाली चीज, राइट। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग कि अगर ऐसा हो जाए तो हमारा पीरियोडिसिटी चेंज हो जाती है, ठीक है, अगर इसकी होल पार में है। और ये ध्यान रखना ये क्या है, ये एक नेचुरल नंबर है, ऑलवेज बी वेरी क्लियर कि पार हमेशा नेचुरल नंबर होनी चाहिए, इसका भी ध्यान रखना, ये नहीं कि पार 1/2 हो गया तो पीरियोडिक फिर देखना पड़ जाएगा, राइट, हमें देखना पड़ेगा फिर क्या हो रहा है, ठीक है, नेचुरल नंबर। अच्छा, एक चीज और जो यहाँ पे, हालांकि जनरली मैथमेटिक्स में एक्सेप्शंस नहीं होते हैं, बट यहाँ पे एक एक्सेप्शन है, ये जो एलसीएम वाली जो फैक्ट है ना, इसमें सिर्फ एक एक्सेप्शन है, ओनली वन एक्सेप्शन, ठीक है। तो अगर मैं आपको वो एक्सेप्शन ना बताऊं तो ये भी गलत होगा मेरे पार्ट पे, तो मैं इधर लेफ्ट साइड पे आपको वो एक्सेप्शन बता देता हूँ, ये मैं रेज कर रहा हूँ, आई होप आपने लिख लिया होगा या स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा। सो देयर इज वन एक्सेप्शन टू दिस, राइट, कि एलसीएम ऑफ टी1 एंड टी2 वाली बात। जैसे सपोज करो तुम्हारे पास कोई फंक्शन है इस तरह का, fx is equal to sin raised to the power 4x and cos raised to the power 4x। अब अगर मैं अपने बेसिक लॉ से चलता हूँ, बेसिक रूल से चलता हूँ, तो मुझे समझ में आता है कि इसका पीरियड कितना है, इसका पीरियड हमारे पास ये sin x का 2 पाई होता है, इसकी पावर इवन है, मतलब इसका पीरियड पाई है, इसका पीरियड कितना होता है 2 पाई, पावर इवन है तो इसका पीरियड कितना है, अगेन पाई है। LCM of pi and pi, the answer should be pi, right? The answer should be pi, but actually the answer is pi by 2. Actually the answer is pi by 2, ठीक है? But this is the only exception in your syllabus, right? और तुम्हें कोई exception नहीं मिलने वाला। Exception in the sense, यहाँ मैं 4 की जगह पे generalize कर देता हूँ 2n, right? Where n belongs to any natural number. तो ये वाली चीज में बस ये ध्यान रखना कि ये पाई बाई 2 हो जाता है। इसके पीछे का रीजन मैं तुम्हें बता दूं क्यों ऐसा होता है, इसलिए होता है बिकॉज ऑफ द सेम फैक्ट व्हाट f ऑफ x + t इज इक्वल टू fx। यहाँ पे देखो कोई भी चीज अगर पाई बाई 2 पे रिपीट हो रही है तो पाई पे भी रिपीट होती है, ऐसा नहीं है कि ये गलत है, पाई इज नॉट रॉन्ग। देखो दो चीजें, एक चीज होती है पीरियड और एक होता है फंडामेंटल पीरियड, राइट, फंडामेंटल पीरियड इज द स्मॉलेस्ट स्पेस, ठीक है। और एक चीज और ध्यान रखना, अगर मान लो जैसे यहाँ पे साइन 3x है तो तुमने क्या बोला पीरियड कितना है 2π/3, अगर यहाँ पे साइन -6 होता तो क्या ये -2π/3 होता, नहीं, पीरियड इज अ वैल्यू, इट इज अ मैग्नीट्यूड, पीरियड का मतलब होता है कि कितने ड्यूरेशन के बाद वो चीज रिपीट होगी, ड्यूरेशन कभी नेगेटिव नहीं होता, ध्यान रखना। अगर ऑप्शन में इस तरह क्वेश्चन में कई बार ऑप्शन ज्यादा स्मार्टली एग्जाम में बना देता है और बच्चा अगर फंडामेंटली वीक है तो वो -2π/3 मार्क करके आता है, बिकॉज टीचर ने उसको क्या बताया t/a, और ये अगर नेगेटिव है तो उसने नेगेटिव कर दिया, बट ध्यान रखना पीरियड इज नेवर नेगेटिव फॉर एनी फंक्शन,
बिकॉज पीरियड इज अ ड्यूरेशन जिसके बाद वो चीज रिपीट हो रही है, तो कभी भी उसको आप नेगेटिव नहीं लोगे, इस बात को बहुत क्लियरली ध्यान समझ लेना, ठीक है। वंस यू आर क्लियर विद ऑल दीज बेसिक थिंग्स, नाउ यू आर I think you are set good to go for any question, ठीक है। ये क्वेश्चन आपने दिया था 2002 का, IIT का क्वेश्चन है, राइट। अब ये जैसे मेरे से बोला गया विच वन इज नॉट पीरियोडिक, अगर तुम्हारे पास इतनी बेसिक नॉलेज है तुम स्ट्रेट अवे आंसर बोलोगे द आंसर इज टू, राइट, दिस इज नॉट पीरियोडिक। व्हाई भैया ये पीरियोडिक है, उन्होंने ये नहीं पूछा व्हाट इज द पीरियड, अभी हम पीरियड भी निकाल देंगे, कोई चक्कर नहीं, राइट। लेकिन हमसे इन्होंने पीरियड पूछा ही नहीं, हमने बोला कौन सी पीरियोडिक नहीं है, तो ठीक है पीरियोडिक नहीं है, हमें दिख रहा है भाई साइन 3s पीरियोडिक है, मॉडुलस पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, ये पीरियोडिक है, सब पीरियोडिक है, यहाँ पे ये वाली चीज पीरियोडिक नहीं है, रूट एक्स खत्म, आंसर इज सेकंड ऑप्शन। समृद्धि कंफर्म इफ इट इज द करेक्ट आंसर, यस सर, राइट। अब थोड़ी सी बात और कर लेते हैं क्योंकि हमने इतनी चर्चा की है, तो इन सब का पीरियड भी निकाल लेते हैं, राइट। लेट्स फाइंड आउट द पीरियड, थोड़ी डिस्कशन कर ले ताकि हमारे बेसिक्स और स्ट्रॉन्ग हो जाएं इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर के, ठीक है। आई एम श्योर कि शायद मैं सारे डाउट्स डिस्कस ना कर पाऊं, बट मेरा पर्पस हमेशा की तरह यही होता है कि जितने भी डिस्कस करें कायदे से करें, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट सैटरडे को हम इसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं, नो इश्यूज। देखिए अब इसका पीरियड भी अब निकाल लेते हैं, साइन 3x है। एक चीज और जो मुझे आपको बतानी चाहिए थी, साइन एक्स का पीरियड कितना होता है, 2π होता है, और अगर मॉडुलस ऑफ साइन एक्स बोल दो तो कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, ठीक है ना, भाई इसके पीछे का भी रीजन बहुत सिंपल सी बात है, साइनसा ग्राफ कैसा होता है भाई, साइनसा ग्राफ ऐसा होता है, राइट, ऐसा होता है। और ये चीज हम देखते हैं क्या कि ये जो है माइनस पाई से लेके और प्लस पाई तक ये चीज एकदम सेम रहती है, इसीलिए इसका पीरियड क्या होता है, ये 2π होता है, ओके। लेकिन जैसे ही मैं मॉडुलस करता हूँ, मॉडुलस लगाता हूँ, तो क्या होता है, निगेटिव वाली चीज पॉजिटिव बन जाती है, ठीक है, तो ये कुछ ऐसा हो जाता है, राइट। तो ये कितने के बाद रिपीट हो रहा है, ये आपका माइनस पाई है, ये जीरो है, ये पाई है, यानी कि हर पाई के बाद रिपीट हो रहा है, ठीक है, आफ्टर एवरी पाई इट इज बीइंग रिपीटेड, इसीलिए मॉडुलस लगाने से क्या हो गया, इसका पीरियड हाफ हो गया। ध्यान रखना टैन एक्स में ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सा ग्राफ बना के दिखा देता हूँ, टैन एक्स का ग्राफ बच्चों अगर आप देखते हैं, दिस इज योर माइनस पाई बाई टू एंड दिस इज योर प्लस पाई बाई टू। अगर आप टैन एक्स का ग्राफ देखोगे बेटा, ये इधर ये टेंजेंट सी चीज चलती रहती है, एक स्ट्रेट लाइन होती है, और ये कुछ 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 ऐसा होता है, आई एम नॉट वेरी गुड विद ड्राइंग, यस आई एम गुड विद कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। सो दैट इज द ग्राफ ऑफ टैन एक्स। जब तुम मॉडुलस ऑफ टैन एक्स करते हो तो क्या होता है, नेगेटिव वाली चीज पॉजिटिव हो जाती है, तो इट रिमेन पाई नो, ये चीज तो ऐसी रहेगी ना, इसीलिए इसका पीरियड हाफ नहीं होता। साइन एक्स का पीरियड 2π था, पाई हो गया, बट ऐसा नहीं तुम कहोगे कि टैन एक्स का भी आधा हो जाएगा जब मैं उसका मॉडुलस ऑफ टैन एक्स करूंगा, तो इट रिमेन्स पाई, इट रिमेन्स पाई, ठीक है, बिकॉज़ ये माइनस पाई टू से प्लस पाई टू। हां बोलो बेटा। सर ये जो हमने मॉडुलस लगाने पे, जैसे हमने साइन एक्स का पाई किया, सेम हम कॉस कॉस और सेक के लिए भी कर सकते हैं? बिल्कुल करेंगे, कॉस के लिए भी करेंगे, सेक के लिए भी करेंगे और कोसेक के लिए भी करेंगे, बस टैन में ये एक्सेप्शन है, ध्यान रखना, ओके। थैंक यू सर, मोस्ट वेलकम। आइए फटाफट से इन तीनों ऑप्शंस के, बिकॉज सेकंड तो पीरियोडिक है ही नहीं, बाकी जो तीन ऑप्शंस हैं उसका पीरियड हम कैलकुलेट करेंगे। लेट अस डिस्कस द पीरियड। अगर ये मॉडुलस नहीं होता, सिर्फ साइन 3x होता, तो इसका पीरियड मैं लिखता 2π/3। जहां पे तुम डिसएग्री करो मुझे रोक लेना, मैं इसका पीरियड कितना लिखता 2π/3, बट क्योंकि मॉडुलस है तो ये इसका भी आधा हो जाएगा, यानी हो जाएगा π/3, ठीक है। साइन स्क्वायर एक्स, वी अंडरस्टैंड दैट द पीरियड ऑफ साइन स्क्वायर एक्स इज नथिंग बट पाई, ठीक है। अब इन दोनों का जो एलसीएम होगा वही हमारा आंसर होगा, तो पाई बाई थ्री और पाई का जो एलसीएम होता है वो होता है पाई, एंड हेंस द आंसर द पीरियड फॉर फर्स्ट फंक्शन इज पाई। सेकंड फंक्शन इज नॉट एट ऑल पीरियोडिक बिकॉज अंडर रूट एक्स लगते ही ये वाली चीज खत्म हो गई, राइट, अब ये चीज रिपीट नहीं हो पाएगी। हाँ सिर्फ कॉस स्क्वायर एक्स होता तो डेफिनेटली हमें ये चीज पता लग चुकी है द पीरियड इज पाई। सिमिलरली कॉस 4x है बेटा, अब ये कितना है 2π/4, यानी कितना बोल दूंगा पाई बाई टू। टैन स्क्वायर एक्स हमने अभी भी सीखा है ये चीज हमेशा पाई ही रहती है, पाई बाई टू और पाई का अगर हम लोग एलसीएम लेते हैं इट इज गोइंग टू बी पाई, सो द आंसर फॉर 3 द पीरियड इज पाई। कॉस 2x कितना हो गया पाई, साइन एक्स कितना हो गया 2π, द एलसीएम इज व्हाट 2π, सो दैट आर द पीरियड्स। अगर पीरियड भी पूछ लेते तो आपको कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए थी। एक लास्ट क्वेश्चन अपने साइड से पूछूं, हु ऑल आर रेडी टू आंसर मी द क्वेश्चन ऑन पीरियोडिसिटी, लेट मी सी योर हैंड्स इफ यू आर रेडी फॉर अ क्वेश्चन, अ गुड क्वेश्चन, ओके लेट्स सी। मैंने आपको एक फंक्शन दिया है fx, राइट, दिस इज साइन एक्स प्लस ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन ऑफ x, टेल मी व्हाट इज द पीरियड ऑफ दिस,
whether it is periodic or not. If it is periodic, what is the period? You can use the chat box. Don't use the mic. It will be very loud if all of you start, you know, telling me at the same time. So use the chat box. Or you can raise hand if you have known the answer. If you have got the answer, you can raise your hand. Ayush has got the answer. Bolo Ayush, kya answer hai? You can sir, use 2 pi. Theek hai. Anyone else? Sir, 2 pi plus 1. 2 pi plus 1. Shabash. Aur koi bhai? Okay, fine. Zyada time nahi hai. Aur bhi questions hain. To main bahut zyada time nahi lunga aapka. Dhyan se dekho, bachcho. मैंने तुमसे ये बताया था कि अगर इसका T1 पीरियड है और इसका T2 पीरियड है तो जो भी T1 और T2 का LCM होगा that would be the answer. मैंने तुम्हें ये बताया था. क्या तुम लोगों को LCM आता है भाई? Do you know LCM? है? इसका पीरियड is 2 pi and इसका पीरियड is 1. If you take the LCM of 2 pi and 1, do you think the LCM is defined? It is not defined. The period does not exist. It is not defined. How can you say भाई 2 पाई के टेबल में कभी भी वन आ जाएगा? आपको सब एलसीएम इज व्हाट? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी जो सबसे छोटा मल्टीपल कॉमन होता है वो चीज होती है. तो 2 पाई के टेबल में कोई वन आएगा ही नहीं. यू विल नेवर गेट एलसीएम ऑफ यू नो 2 पाई एंड 1. ठीक है, तो यहां पे मैं क्या बोलूंगा दैट द पीरियड इज नॉट डिफाइंड. देयर इज नो पीरियड एज सच हियर बिकॉज़ यहां पे एलसीएम ही डिफाइंड नहीं है. इज इट क्लियर? ठीक है, ध्यान रखना ये क्वेश्चन भी तुम्हारे एग्जाम में आ चुका है. इट्स अ प्रीवियस ईयर आईटीजेई क्वेश्चन साइन एक्स प्लस. अब ये किसी को बस ये पता है कि हाँ भाई ये तो पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, टीचर ने बता रखा है और एलसीएम निकाल दिया. अगर सिर्फ एलसीएम निकालना नहीं आता तो गड़बड़ हो गई ना. 2 पाई और 1 का तुम्हारा एलसीएम कितना? इट इज नॉट डिफाइंड भाई. आई होप द एलसीएम पार्ट इज ओके. ओके, लेट अस मूव अहेड. पीरियोडिसिटी यहाँ पे मैं डिस्कशन ओवर करता हूँ. राइट, दोज हु आर सीरियस अबाउट जेई, प्लीज ट्राई सम गुड क्वेश्चंस ऑन पीरियोडिसिटी. And let me know if you have further doubts. I'm sure you'll get less than 20% doubts. At least 80% questions तुमसे जरूर हो जाएंगे. और 20% थोड़ा सा तुम्हारे application पे depend करता है. तुम कितने अच्छे हो, how good you are with application, right? Maximum लोगों के पास knowledge equal होती है, right? जो लोग अच्छे तरीके से apply करना जानते हैं, वो ज़्यादा questions solve करते हैं. और जिनकी application कमजोर होती है, वो मतलब फिर पीछे रह जाते हैं. इसलिए लर्निंग हाउ टू अप्लाई द कॉन्सेप्ट इज मोर इंपॉर्टेंट देन नोइंग द कॉन्सेप्ट. और आई वुड से दैट इज इक्वली इंपॉर्टेंट देन नोइंग द कॉन्सेप्ट. ठीक है, सो लेट्स सी व्हाट एल्स डू यू हैव. दिस वाज द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट यू गिव मी. व्हाट इज द मैक्सिमम डिस्टेंस बिटवीन द ओरिजिन एंड दिस? अच्छा क्वेश्चन है, काफी लेंदी है. अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन मेरे पास आएगा तो मैं इसको लास्ट में करूंगा. बहुत लेंदी क्वेश्चन है. राइट, चलो कोई नहीं, देखते हैं. फिलहाल करने की कोशिश करते हैं. फाइंड द मैक्सिमम डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन, राइट, फ्रॉम ओरिजिन ऑफ अ पॉइंट ऑन द कर्व. ओके, हमें इसका डिस्टेंस बताना है, कोई बात नहीं. तो अब ये सब बेसिक इंफॉर्मेशन 11th क्लास में आपने पढ़ रखी है. दिस इज योर एक्स एक्सिस, दिस इज योर वाई एक्सिस. इफ देयर इज एनी पॉइंट x1, y1, दिस इज योर ओरिजिन. डेफिनेटली द कोऑर्डिनेट्स आर 0, 0, सो वी कॉल इट O. The distance between P and O is under root of what? x1 square plus y1 square. ठीक है? Because x1 minus 0 का whole square लोगे, y1 minus 0 का whole square लोगे, तो ultimately आएगा तो सिर्फ यही ना बेटा. ठीक है? तो origin से इसका distance, अब ये x की value दे रखी है, तो distance को I hope that is okay, right? 11th का basic था, मैंने ये चीज आपको बताई and I'm sure आपने से maximum लोगों को ये बात आती होगी, but फिर भी मैंने बता दी. तो आओ distance देखते हैं. Right, distance would be under root of x का square plus y का square. X इन्होंने sin और t के form में दे रखा है, ठीक है? Generally ध्यान रखना ये जो होता है ये parametric form होता है, right? काफी frequently ये सब questions आते रहे, इसको parametric form बोलते हैं, ठीक है? तो अगर मैं internet off कर दूँ तो बड़ा अच्छा रहेगा ना? Generally मैं off कर ही देता हूँ, पता नहीं कैसे on रहेगा. Okay, fine. सो नाउ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, मैं सीधा इसको स्क्वायर कर रहा हूँ बेटा. मैं स्क्वायर करके डायरेक्टली लिख रहा हूँ. मैं उससे पहले तुम्हें दिखा रहा हूँ क्या आने वाला है. यहाँ मुझे मिलने वाला है ए स्क्वायर साइन स्क्वायर टी प्लस
डी स्क्वायर साइन स्क्वायर ए स्क्वायर राइट ए टी अपॉन बी और माइनस टू ए बी साइन टी इंटू साइन ऑफ दिस दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू गेट हियर. यहां मुझे मिलने वाला है ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर टी प्लस बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर द सेम थिंग. ध्यान से देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम है. ए स्क्वायर अगर मैं इन दोनों का कॉमन लूंगा मुझे मिलेगा साइन स्क्वायर टी कॉस स्क्वायर टी, यानी कि सिर्फ ए स्क्वायर बच जाएगा. साइन स्क्वायर टी प्लस कॉस स्क्वायर टी इज वन. सिमिलरली यहाँ से मुझे क्या मिलेगा बी स्क्वायर मिलेगा. हाँ माइनस वाली चीज है यहाँ पे साइन में और यहाँ पे कॉस में, वो हमें अलग अलग से लिखनी पड़ेगी. ठीक है तो हमें डिस्टेंस को मैक्सिमाइज करना है. ठीक है वी नीड टू मैक्सिमाइज द डिस्टेंस. तो मैं इस बात को ऐसे देखता हूँ कि अगर मैं डी को मैक्सिमाइज कर रहा हूँ तो थोड़ा इक्वेशन को सिंपल करने के लिए क्यों ना मैं डी स्क्वायर को मैक्सिमाइज कर लूँ, एक ही बात है. ठीक है ताकि ये अंडर रूट वाली चीज गायब हो जाए. ठीक है तो आई वॉन्ट टू मैक्सिमाइज दिस डी. तो आइए मैं इसको सीधा ही लिख रहा हूँ बेटा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. ये कौन सा वाला टर्म है मैं तुम्हें फिर से बता दूं. दिस इज ए स्क्वायर साइन स्क्वायर टी ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर टी, यहाँ से ए स्क्वायर मिला. और ये प्लस बी स्क्वायर साइन स्क्वायर ए टी अपॉन बी बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर ए टी अपॉन बी, वहां से मुझे बी स्क्वायर मिला. तो ये स्क्वायर बी स्क्वायर कहाँ से मिला है, ये ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यहाँ से मिला है. अब ये निगेटिव वाली चीज मेरे पास आ रही है विच इज माइनस ट्वाइस ऑफ ए बी. यहाँ से मुझे मिलेगा साइन ऑफ क्या आंसर दे रहे हो 2 पाई प्लस 1. ये क्या है, अच्छा शायद पीछे का आंसर होगा. ओके नो प्रॉब्लम. तो ये माइनस टू ए बी और माइनस टू ए बी के साथ मुझे मिला यहाँ पे साइन टी और ये. ठीक है तो यहाँ मैं ब्रैकेट में लिख लेता हूँ दिस इज साइन टी इंटू साइन ए टी ओवर बी. ठीक है और यहाँ पे भी ये टू ए बी वाला टर्म मिलेगा माइनस टू ए बी वाला. तो यहाँ पे मेरे पास प्लस में एक एक्सप्रेशन आएगा राइट प्लस में मेरे पास एक एक्सप्रेशन आएगा. ये 2ab के साथ मल्टीप्लिकेशन में बेटा ध्यान रखना. ठीक है दिस इज ऑल विद 2ab इनटू दिस. ओके सो दैट विल बी cos t इनटू cos ऑफ at ओवर b. ये सिंपलीफिकेशन समझ में आ गई आपको मैंने क्या किया राइट, सिंपल कैलकुलेशन नथिंग एल्स. अब यहाँ पे अगर मुझे सिर्फ एक ही चीज समझ में आती है बेटा दिस इज नथिंग बट cos a cos b प्लस sin a sin b व्हिच इज cos ऑफ a माइनस b. ठीक है which is cos of a minus b. तो इस चीज को इस एक्सप्रेशन को d square को हम लोग थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं. इट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस ट्वाइस ऑफ ए बी राइट. और इसको मैं क्या लिखता हूँ, इसको मैं लिख लेता हूँ cos of this minus this. यानी मैं इसको लिख लेता हूँ t माइनस ए टी बाई बी. ठीक है दैट इज वॉट आई वुड प्रेफर राइटिंग इट. तो यहां तक हमारे पास ये एक्सप्रेशन आ गया. अब देखो अब तुम बहुत यू आर वेरी क्लोज टू द आंसर बेटा. t इज एनी पैरामीटर एंड b आर कांस्टेंट्स, a एंड b दे आर ग्रेटर देन 0 एंड दे आर कांस्टेंट्स. ओके तो t की वैल्यू कुछ भी होगी. अब यहाँ पे cos है तो भाई हमें वैल्यू को मैक्सिमाइज और मिनिमाइज करना है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं. अब ये जब मैं मिनिमाइज करूंगा तो मैं क्या चाहूंगा कि इसकी वैल्यू राइट, क्योंकि ये ओवरऑल एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है. जब मुझे इस एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है ठीक है, पहले मैं मिनिमम की बात कर रहा हूँ, यहाँ मिनिमम लिखना शुरू करता हूँ. ठीक है एक्सप्रेशन वहां आ गया, यहाँ पे हम मिनिमम और मैक्सिमम की बात करते हैं. जब मुझे इस एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है बेटा तो समझने की बात सिर्फ इतनी है कि मिनिमाइज करने के लिए नेगेटिव वाली चीज को मैं बड़े से बड़ा रखना चाहूंगा. ठीक है तो कॉस की किस वैल्यू के लिए ये एक्सप्रेशन मेरे पास ओवरऑल मैक्सिमम मैग्नीट्यूड देगा, बिकॉज नेगेटिव है तो मैक्सिमम मैग्नीट्यूड देगा. तो समझ में आता है कि कॉस थीटा इज इक्वल टू वन. cos थीटा की वैल्यू किसी भी जगह पे माइनस वन से प्लस वन होती है. तो मैं यहाँ पे क्या वैल्यू बोल रहा हूँ, हम लोग यहाँ पे क्या लेना चाहिए, हमें यहाँ पे लेना चाहिए cos थीटा इज इक्वल टू वन. मतलब ये इसकी वैल्यू मैं कितनी रख रहा हूँ, वन रख रहा हूँ. तो ये क्या बन गया मेरे पास, ये बन गया मेरे पास ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी. यानी ये बना मेरे पास ए माइनस बी का होल स्क्वायर, दैट इज द मिनिमम वैल्यू. ठीक है सिमिलरली अगर मैं इसकी मैक्सिमम वैल्यू की तरफ दिमाग लगाऊं तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो रही है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू मेरे पास जो निकल के आ रही है ये, अब इसको मैं माइनस वन कर देता हूँ. ठीक है इसको मैं क्या कर देता हूँ, माइनस वन कर देता हूँ. अब लेकिन ये ध्यान रखना बेटा, ये जो तुम्हारे पास मैक्सिमम मिनिमम जो हमने निकाली है ये एक्चुअली में हमने डी स्क्वायर की निकाली है, जबकि हमें डी की निकालनी थी. तो कोई बात नहीं, जब डी देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये चीज स्क्वायर विल बी गॉन. ठीक है सिमिलरली जब मैं यहाँ पे डी देखता हूँ इसके लिए तो ये कितना हो जाएगा, a प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा. ठीक है अगर मैं d स्क्वायर की बात कर रहा हूँ, बिकॉज ये मैं यहाँ पे क्या रखूंगा, माइनस वन रखूंगा cos की वैल्यू. तो ये प्लस टू ए बी मिलेगा तो मैक्सिमम कितना हो जाएगा मेरे पास, a प्लस बी का होल स्क्वायर. तो मैक्सिमम मेरे पास कितना आ गया, a प्लस बी.
इन्होंने क्या पूछा था हमसे, हमसे पूछा था फाइंड द मैक्सिमम डिस्टेंस. अच्छा ठीक है, मैक्सिमम डिस्टेंस पूछा था, दिस इज द आंसर ए प्लस बी. समृद्धि क्या आंसर है बेटा? सर सही है ए प्लस बी. अगर मिनिमम पूछा होता तो क्या मार्क करते? ए माइनस बी. राइट, समझ में आ गया? इज इट ओके बेटा? यस सर. आई वुड प्रोसीड टू नेक्स्ट देन. बहुत सारे डाउट्स हैं आपके इस बार एंड मोस्ट ऑफ देम आर गुड. देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है. अब ये ट्रिगोनोमेट्री के कोसाइन रूल से रिलेटेड है कुछ हद तक. थोड़ा सा कोसाइन रूल भी लग रहा है और थोड़ा सा बेसिक जो मैं तुम्हें बार बार कहता हूँ ये चीज तुम्हें फ्रीक्वेंटली मिलती रहेगी. कौन सी चीज कहता हूँ फ्रीक्वेंटली मिलेगी? ये वाली चीज कहता हूँ कि 1 प्लस कॉस 2 थीटा क्या होता है? 2 कॉस स्क्वायर थीटा. राइट, 1 माइनस कॉस 2 थीटा क्या होता है? 2 साइन स्क्वायर थीटा. बार बार मैं कहता हूँ कि भाई ये वाली बात तुम्हें जगह जगह पे मिलती रहेगी, इसको ध्यान रखना. ठीक है, मुझे उम्मीद है तुम इसे ध्यान रखते होगे. राइट, मेरी एक बुरी आदत है, मैं बार बार एक ही चीज बताता रहता हूँ क्योंकि मुझे लगता है तुम भूल जाते हो, इसलिए बताता रहता हूँ. राइट, तो जो लोग बड़े सिंसियर बच्चे हैं उनको कई बार लगता है क्या सर एक ही बात बार बार बोलते रहते हैं, लेकिन जो थोड़े से कम सिंसियर है उनको लगता है अच्छा हाँ सर ने बताया था अभी याद आया. ठीक है, ओके. सो लेट अस सी दिस क्वेश्चन. वी नीड टू फाइंड इफ इन अ ट्रायंगल एबीसी ए कॉस स्क्वायर सी बाय 2 प्लस सी इनटू दिस एक्सप्रेशन इज इक्वल टू 3b बाय 2 देन व्हाट इज द एबीसी. एबीसी डेफिनेटली मैंने ये बात आपको बताई है, इंजीनियर सब स्टैंडर्ड डिनोशंस है. राइट, ट्रायंगल एबीसी है जिसमें एंगल्स हैं, ये एंगल सी है. राइट, एंगल ए ये वर्टिसेस होंगे और ये स्मॉल एबीसी क्या है उनके लेंथ ऑफ द साइड्स है. ठीक है, ये बात अभी अभी हमने की भी थी तो मैं इसको रिपीट नहीं कर रहा. ओके, एक्सप्रेशन लिखते हैं. एक्सप्रेशन मैं लिखता हूँ, दिस इज ए कॉस स्क्वायर सी बाय 2 प्लस सी टाइम्स कॉस स्क्वायर ए बाय 2 दिस इज इक्वल टू 3b अपॉन 2. अब ये कॉस स्क्वायर ए बाय 2 कुछ अच्छा सा लग रहा है मुझे देख के. अभी अभी देखा था 2 कॉस स्क्वायर थीटा is equal to 1 plus cos 2 theta. Yani agar maine cos square theta ko likhna hai to main likh sakta hu 1 plus cos 2 theta by 2. Yani ye jo cheez hai isko main kya likhunga, 1 plus cos c upon 2 a into c by 2 hai na, to ye kya ban gaya beta cos c over 2. Right, similarly right, ye beta ye capital c hai aur ye small c hai na. Meri handwriting thodi zyada achhi hai, tumhe samajhne mein pareshani aa sakti hai. Theek hai, that will be 1 plus cos a over 2 and that is equal to thrice of b over 2. ये 2 क्यों ना हम सब जगह से cancel करते हैं. ठीक है, ये 2 क्यों ना हम लोग हर जगह से cancel करते हैं. तो ये मैंने cancel किया और यहाँ पे कुछ हम लोग पहुंचे हैं. राइट, अब ये एक्सप्रेशन थोड़ा सा अच्छा दिखने लग गया. राइट, थोड़ा सिंप्लीफाई हो गया, थोड़ा अच्छा दिखने लग गया. ये क्या बन गया? ये a बन गया, ये और ये बन गया a cos c और ये बन गया c और ये बन गया c cos a. सब b होता है, b प्रोजेक्शन फॉर्मूले से. b क्या होता है सर? a cos c और c cos a b हो जाएगा ना इक्वल. हाँ शाबाश, प्रोजेक्शन फॉर्मूले से बहुत बढ़िया, शाबाश. इन्होंने यहाँ पे प्रोजेक्शन फॉर्मूला यूज किया. राइट, यहाँ पे देखो तुम इस जगह पे अराइव करने के बाद दो चीज यूज कर सकते थे. राइट, मैं दोनों चीजें तुम्हें यहाँ लेफ्ट साइड पे लिख के बता रहा हूँ. बेसिक नॉलेज है अगेन, जिसको ये चीजें नहीं आती हैं वो लिख लीजिएगा, जिनको आती है बहुत अच्छी बात है. राइट, आप दो चीजें, एक चीज, एक यहाँ पे तुम कोसाइन रूल यूज कर सकते थे. कोसाइन रूल क्या होता है बेटा? कोसाइन रूल तुम्हें कॉस ए का जब चाहिए होता है तो ये क्या हो जाता है, बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर ओवर ट्वाइस ऑफ बी सी. सिमिलरली आप किसी का भी लिख सकते हैं. cos b का जब लिखोगे तो b के अलावा बाकी दोनों पॉजिटिव में, यानी कि क्या a square plus c square पॉजिटिव में और जो है वो नेगेटिव में. जो प्लस में किया था उसको अपॉन में ट्वाइस कर देना. ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये, ट्वाइस ऑफ ए सी. ठीक है, तो इस तरीके से ये सारी चीजें. और सिमिलरली cos हम लोग cos c को भी लिख सकते थे. ठीक है, एक तरीका तो ये था. दूसरा क्या था कि a cos c और c cos b, बिल्कुल सही कहा बच्चे ने, a cos c क्या बताया आयुष तुमने, c cos a. राइट, दैट इज इक्वल टू व्हाट, ट्वाइस ऑफ b या b, b नहीं सर, ओनली b, दैट इज ओनली b. बिल्कुल सही. एक चीज और यहां से ध्यान रखना कि अगर कभी तुम्हें a भी देखना हो, ये तुम्हारा कोसाइन रूल था, तीसरा भी होगा, ये तुम्हारा प्रोजेक्शन रूल है. ठीक है, ऐसे ही एक साइन रूल भी होता है. ये दो तीन रूल्स हैं.
ए कॉस सी प्लस सी कॉस ए इज इक्वल टू बी. सिमिलरली अगर मुझे ए का लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा, बी कॉस सी प्लस सी कॉस बी. ठीक है, सिमिलरली अगर सी लिखना है तो ए कॉस बी कॉस ए. ठीक है, तो इस तरीके से लिख सकते हो. तो ये वाली पार्ट को आप किससे सब्स्टिट्यूट कर सकते थे, टू बी से, यानी ये तुम्हारे पास क्या बी से कर सकते हैं. तो ये तुम्हारे पास हो गया ए प्लस सी प्लस बी इज इक्वल टू थ्री टाइम्स बी. इस बी को उठा के इधर ले जाओगे तुम्हारे पास क्या आ गया, ए प्लस सी इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ बी. यानी तुम यहाँ से कंक्लूजन कर सकते हो दैट व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन ए बी एंड सी, व्हाट इज दैट, डेफिनेटली दे आर इन ए बी. इज इट ओके समृद्धि? यस सर. तो यहाँ पे कुछ चीजें सीखने के लिए थी, रिवाइज करने के लिए थी, राइट. आपको यहाँ पे कोसाइन रूल ये ध्यान रखना है, प्रोजेक्शन रूल भी आपने यहाँ पे रिवाइज किया इसको ध्यान रखना है. और ये फॉर्मूला मैंने कई बार कहा है, बार बार तुम्हें मिलता रहेगा. ठीक है, कई बार मैंने कहा है मिलता रहेगा, तो इसको ध्यान रखो. ओके, शैल आई प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ, रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, लेट्स सी. ये भी काफी लेंथी क्वेश्चन है. ऐसे क्वेश्चन तो मैं जब खुद पढ़ता था तो मैं इन क्वेश्चन को छोड़ दिया करता था, लास्ट में अगर टाइम बचता है तो करता हूँ. देखो कोई क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं होता, राइट. लेंथी होता है या स्मॉल होता है या मॉडरेट साइज का होता है. तो जो लेंदी होता है ना उसको आप लास्ट के लिए छोड़ दो, उसी को दुनिया डिफिकल्ट कहती है. ये क्वेश्चन काफी डिफिकल्ट कह लो या लेंदी कह लो, राइट. डिफिकल्ट और लेंदी मेरे लिए सिनोनिम्स हैं. तो आइए देखते हैं द डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यूज ऑफ यू स्क्वायर. हमें यू स्क्वायर की मैक्सिमम मिनिमम, अभी ऐसा एक्सप्रेशन हमने किया भी था, हालांकि एक सिमिलर तरह का क्वेश्चन हमने अभी करा था, राइट, जिसमें मैंने मैक्सिमम पूछा गया था, मैंने आपको मैक्सिमम मिनिमम दोनों चीजें बताई थी. ठीक, इसी तरीके से यहाँ पे भी हम कर सकते हैं, आइए कर लेते हैं, नो इश्यूज, राइट. अभी मैं देखूँ कितने डाउट तुम लोगों के रह गए, एक दो तीन, तीन डाउट रह गए इसके बाद. चलो कोई बात नहीं, काफी अच्छी चीजें आपने सीखी होंगी आई एम श्योर, राइट. तो जो रह गए हैं उसको देखेंगे नेक्स्ट क्लास में कवर करने की कोशिश करेंगे. ठीक है, छोड़ने का कोई स्कोप नहीं बनता. तो फटाफट से यू स्क्वायर की वैल्यू पे फोकस करते हैं. यू स्क्वायर लिया मैंने, इसको स्क्वायर करूंगा तो ये ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, ए स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा. क्या मैं सीधा ही इसको ए स्क्वायर लिख लूँ? सिमिलरली बी स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, इसको मैं सीधा बी स्क्वायर लिख रहा हूँ. ठीक है, भूलने वाली बात या ध्यान रखने वाली बात ये कि ये भी जब आपने इसको स्क्वायर किया तो दिस इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ये वाली चीज तो हो गई, राइट. दिस इज कैपिटल ए एंड दिस कैपिटल बी, तो ये वाली चीज तो हो गई. अब एक और टर्म कौन सा रह गया, ट्वाइस ऑफ ए बी. ठीक है, तो ट्वाइस ऑफ अंडर रूट के अंदर वो पूरी मल्टीप्लीकेशन, बहुत गंदी सी एक्सप्रेशन है, इट्स वेरी वेरी लेंथी एक्सप्रेशन. ए स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस बी स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा इनटू द एंटायर एक्सप्रेशन विच इज ए स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा प्लस बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा. ठीक है, ये वाली चीज हमारे पास ये अंडर रूट के अंदर है. अच्छी बात ये है कि ये वाली चीज बहुत सिंपल बन गई है और ये थोड़ा सा मुश्किल सा एक्सप्रेशन लग रहा है. तो तुम अगर कहो तो मैं सिर्फ इस एक्सप्रेशन को थोड़ा सा पहले सिंपलीफाई कर लूं, इंस्टेड ऑफ राइटिंग डाउन द एंटायर थिंग आई वुड लाइक टू सिंपलीफाई द अंडर रूट थिंग. ठीक है, जो अंडर रूट के अंदर है मैं उसको यहाँ पे सिंपलीफाई करने की कोशिश करता हूँ. इसको मल्टीप्लाई करना है ना, तो चलो मल्टीप्लाई करते हैं. मल्टीप्लाई किया मैंने तो ये आ गया मेरे पास ए. सही, मल्टीप्लाई मैंने किया था. ओके, दैट्स वेरी गुड बेटा, आओ मैं भी कर लेता हूँ, ज्यादा टाइम टेकिंग तो नहीं होना चाहिए. ए स्क्वायर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये ए रेज टू द पावर 4 दिख रहा है मुझे. मैंने अंडर रूट वाली चीज पे सिर्फ फोकस किया बेटा. ठीक है, फिर जो भी आएगा उसको यहाँ पे प्लग इन कर देंगे, व्हाटएवर वैल्यू वी गेट यहाँ पे उसको सब्स्टिट्यूट कर देंगे. ठीक है, सो ए रेज पावर 4 साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा आई हैव मल्टीप्लाइड दीज टू टर्म्स और इन दोनों से मुझे क्या मिला, ए स्क्वायर बी स्क्वायर कॉस रेज टू द पावर 4 थीटा, राइट. ए स्क्वायर बी स्क्वायर कॉस रेज टू द पावर 4 थीटा. फिर बी वाले टर्म पे आया तो यहाँ से फिर से मुझे मिलेगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये वाली चीज और साइन रेज टू द पावर 4 थीटा. ठीक है, और इसको जब इससे करूंगा तो बी रेज टू द पावर 4 बी रेज टू द पावर 4 साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा. बहुत बढ़िया, साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर. तो ये एक्सप्रेशन आ रहा है भाई, ये अंडर रूट वाली चीज है, इसको थोड़ा हम काफी कुछ सिंपलीफाई इनफैक्ट कर सकते हैं. देखो करने की कोशिश करता हूँ, ये जो साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा है इसको अगर मैं कॉमन ले लूँ तो ये बन गया मेरे पास ए रेस पावर 4 और यहाँ भी बी रेस पावर 4 था बच्चों, राइट. बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई हुआ था और ये वाली चीज जो बच रही है ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है,
इसको ए रेस्पार फोर बी रेस्पार फोर यानी साइन स्क्वायर। देखो ये एक्सप्रेशन शायद तुम्हें कुछ ऐसा ध्यान में होगा, ये बेसिक अलजेब्रा है, अगेन 9-10 से आता है ये, ए रेस्पार फोर बी रेस्पार फोर। आई एम श्योर दैट यू नो आई कैन राइट इट एज ए स्क्वायर बी स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस ट्वाइस ऑफ ए स्क्वायर बी स्क्वायर। ठीक है, इससे ऐसा मैं क्यों ऐसा लिखना चाहता हूँ, बिकॉज ये ए स्क्वायर बी स्क्वायर जो टर्म है ना वो क्या बनेगा, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा विच इज वन। तो चीजें थोड़ी ईजी हो जाएंगी, है ना, इसलिए मैं ऐसे इसको लिखना चाहता हूँ। ओके, तो मैं इसको इसी तरीके से इस एक्सप्रेशन को, ये दिस इज, मैंने इसको कॉस थीटा को ए लिया है और साइन थीटा को बी लिया है, तो कॉस स्क्वायर थीटा साइन स्क्वायर थीटा ये वाली चीज कितनी हो गई, ये वन हो गई। ठीक है, तो ये वन हो गई माइनस, मैं इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, ओके, माइनस ट्वाइस ऑफ ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ट्वाइस ऑफ ए स्क्वायर बी स्क्वायर, इसको क्या लिख लूँ, ट्वाइस ऑफ साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा, ये एक्सप्रेशन कुछ कुछ सिंप्लीफाई होता हुआ अब दिख रहा है। ठीक है, यहां तक तो हम पहुंच गए, अब कहां पहुंचे, अब कहां से क्या करें, चलो ठीक है कोई बात नहीं, देखते हैं ये साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा देख के थोड़ा कुछ अच्छा सा तो लगता है, क्योंकि साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा मुझे यहां पे भी दिख रहा है, राइट, आई कैन फाइंड इट हियर एज वेल। तो आइए देखते हैं, लेट्स सी व्हाट एल्स कैन वी मेक फ्रॉम इट। सो साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा अगर मैं कॉमन ले लूँ, क्योंकि सब जगह पे ये वाली चीज दिख रही है, तो ये a रेस टू दी पावर 4 b रेस टू दी पावर 4 एंड माइनस ये वाली चीज अंदर मल्टीप्लाई होगी, लेट्स नॉट फॉरगेट दैट विल बी ट्वाइस ऑफ a स्क्वायर b स्क्वायर। ठीक है, a स्क्वायर b स्क्वायर, और ये साथ में मेरे पास a स्क्वायर b स्क्वायर वाला टर्म प्लस में भी है, लेट्स नॉट फॉरगेट दैट। यानी ये वाली चीज जो अंडर रूट के अंदर है ना, ये अल्टीमेटली इतनी बड़ी सी चीज बन रही है, दिस इज व्हाट वी आर गेटिंग। अब बात आती है कि इसकी वैल्यू जब हमें मिनिमाइज और मैक्सिमाइज करनी है तो दोनों केस में हम थीटा को क्या लेंगे। ठीक है, तो एक चीज तो सर्टेन है बेटा कि जब कभी भी आप इसको मिनिमाइज करोगे तो थीटा को या तो पाई बाई टू ले लेना या फिर पाई ले लेना। क्या लोगे, ध्यान रखना ये वाली चीज मैं तुम्हें फिर से एक बार बता दूं, ये जनरल है, हर जगह पे अप्लाई होगा। ठीक है, कभी भी जब तुम्हें दो चीजों को मैक्सिमाइज करना है, दो चीजों के प्रोडक्ट को मैक्सिमाइज करना है, तो इनको इक्वल लोगे तो ये मैक्सिमाइज होगा, राइट। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल दे देता हूँ ताकि ये बात तुम्हें क्लियरली ध्यान रहे। सपोज करो a प्लस बी की वैल्यू 10 है और तुमसे बोला गया कि बताओ a इंटू बी मैक्सिमम कितना होगा, तो इसको तुम बराबर बराबर से ले लो, तुम हर पॉसिबल तरीके से देखना, इसकी मैक्सिमम वैल्यू 25 ही आएगी। ठीक है, कभी भी अगर तुम्हें प्रोडक्ट को मैक्सिमाइज करना है तो तुम इक्वल जगह पे मैक्सिमाइज करोगे, मिनिमाइज करना है तो कोई टेंशन ही नहीं है, एक को जीरो ले लो दूसरे को कुछ और ले लो, मतलब मिनिमम तो जीरो ही होगा ना प्रोडक्ट। ठीक है, तो यहाँ से मुझे एक बात समझ में आती है कि जब मुझे इसको मैक्सिमाइज करना है तो मैं इसको इक्वल लूंगा, इक्वल कहाँ पे होता है, पाई बाई फोर पे इक्वल दूंगा, पाई बाई फोर यानी कि 1/2, 1/2, ये कितना बन जाएगा 1/4 बनेगा, समझने की बात है। जब मुझे इसको मैक्सिमाइज करना है तो मैं इसको कितना बार डालूंगा, ये जो एक्सप्रेशन है दिस पार्ट, राइट, इसकी मैक्सिमम वैल्यू मैं कितनी ले लूंगा, 1/4 ले लूंगा। ठीक है, जब मैक्सिमाइज करना है तो, और जब मिनिमाइज करना है तो क्या करूंगा, डेफिनेटली इसको जीरो बना दूंगा। तो यहाँ से बात थोड़ी सी आसान होती हुई मुझे दिखती है, राइट, यहाँ से मुझे ये बात थोड़ी सी आसान होती हुई दिखती है, और मैं यहाँ से इसकी मैक्सिमम वैल्यू की बात करता हूँ। जब मैक्सिमम वैल्यू की बात करता हूँ तो ये चीज मैंने इसको कितना बनाया, मैंने इसको 1/4 बनाया। ठीक है, दिस इज 1/4, अगर ये 1/4 है बेटा, ध्यान से देखना, ये मेरे पास 1/4 और ये अंडर रूट के अंदर है, लेट्स नॉट फॉरगेट दैट एज वेल। ठीक है, ये अंडर रूट के अंदर है, तो 1/4 है, अगर मैं इसका एलसीएम ले लूं बच्चों, तो ये 1/4 है ना, पहले मैक्सिमम की बात कर रहा हूँ, तो ये 1/4 है, जब एलसीएम लूंगा तो यहाँ पे 4 आएगा बेटा, और ये 4 सब में फिर बन जाएगा ना, 1/4 एलसीएम पूरे में चला गया, तो ये तुम्हारे पास ये कितना बन गया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर का होल स्क्वायर बन जाएगा। ध्यान से देखो, माइनस 2ab और प्लस 4ab है ना, स्क्वायर में है। ठीक है, तो क्या बन जाएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू मुझे दिख रही है वो दिख रही है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, और जो अंडर रूट वाली चीज है इसका होल स्क्वायर आ रहा है, तो ये अंडर रूट होल स्क्वायर से कंज्यूम कर जाएगा और बचेगा क्या मेरे पास, ट्वाइस ऑफ ए स्क्वायर बी स्क्वायर। यानी जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है समृद्धि, मुझे आंसर नहीं पता बेटा, अभी तुम बताना क्या है क्या नहीं है, मैक्सिमम वैल्यू तो इतनी आ रही है। ठीक है, मिनिमम की तरफ फटाफट से बढ़ते हैं। मिनिमम के केस में क्या होना है, मिनिमम के केस में ये वाली चीज जीरो बननी है, राइट, मिनिमम केस में ये वाली चीज जीरो बननी है। अगर ये वाली चीज जीरो बननी है बेटा,
तो हमारे पास बचेगा क्या, सिर्फ ये वाला टर्म, बिकॉज ये पूरा ए जीरो बन गया ना, तो बचेगा सिर्फ ए स्क्वायर बी स्क्वायर। जब इसको मैं बाहर लाऊंगा तो मेरे पास ये टर्म तो पहले से था ही, दैट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, और ट्वाइस भी बाहर से था, तो ये हो गया ट्वाइस ऑफ ए बी, अंडर रूट के अंदर जब बाहर आएगा तो ये ए बी रह जाएगा। ये बन रहा है बेटा, दिस इज कमिंग आउट टू बी ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, ये बन रहा है आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अच्छा, अब हमें इनके बीच का क्या चाहिए था, डिफरेंस चाहिए था। ओके चलो भाई देखते हैं डिफरेंस कितना आ रहा है, लेट अस चेक द डिफरेंस, व्हाट इज द डिफरेंस दैट वी आर गेटिंग। अच्छा, हमने ए स्क्वायर बी स्क्वायर किया, सब ठीक ही लग रहा है, राइट, आई होप देयर इज नो कैलकुलेशन मिस्टेक। अच्छा, यहाँ हमने एक 1/4 मिस कर दिया क्या, ये 1/4 मिस किया ना, 1/4 रहना चाहिए था, ठीक है, यहाँ मैंने 1/4 मिस कर दिया, ठीक है, 1/4 ब्रैकेट में था, मतलब ये 1/4 इसको कैंसिल करेगा ना बेटा, दिस थिंग वुड बी कैंसिल्ड आउट, 1/4 जब ये बाहर आएगा तो ये 2 बनेगा, तो ये 2 इससे कैंसिल करेगा, आई एम सॉरी फॉर दैट, ये चीज 2 होनी चाहिए थी, ये 3 के जगह पे 2 होनी चाहिए थी, तो ये तुम्हारे पास 2 हो जाएगा, और जब मैं इसका डिफरेंस लूंगा तो मेरे पास डिफरेंस कितना आएगा, मेरे पास डिफरेंस आएगा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर और माइनस 2ab, राइट, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab, तो मेरे ख्याल से बेटा इसका फोर्थ ऑप्शन आंसर होना चाहिए। समृद्धि प्लीज कंफर्म, यस सर, समझ में आया, काफी कैलकुलेटिव है, तो ये मैंने कहा ये टाइम टेकिंग है, ऐसे क्वेश्चन लास्ट मोमेंट पे करने के होते हैं, राइट, टाइम बचता है तो करो, इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन कैलकुलेशन काफी है इसमें, बहुत पेशेंटली कैलकुलेशन करने की जरूरत है, एक भी अगर हमने 1/2 भी मिस किया तो हमारे स्कोप ऑफ रॉन्ग जाने का हो रहा था, ठीक है, फिर बाद में हमने रियलाइज किया चाहिए 1/4 है, तो उसको अंडर रूट 2 लेके आएंगे, ठीक है, तो कैलकुलेशन जहां हो वहां थोड़ा सा पेशेंटली करोगे तो फिर चांसेस ऑफ मिस्टेक्स कम हो जाएंगे, ठीक है। ओके, आई हैव गॉट वन मैसेज, आई डोंट नो हु हैज मैसेज्ड दैट, लेट्स सी क्या मैसेज है, तो ओके फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही, श्रेयांश, श्रेयांश मुझे ध्यान आया तुमने वीडियो नहीं भेजा अभी तक, व्हाट इज द प्रॉब्लम, श्रेयांश और ध्रुव ये दोनों ने अभी तक वीडियो नहीं भेजा है, इन दोनों के ऊपर पेनाल्टी लगा देनी चाहिए, ध्रुव और श्रेयांश के ऊपर पेनाल्टी लग देनी चाहिए, बाकी सबका वीडियो आ गया, बस इन दोनों बच्चों का नहीं, आज शिशिर का भी नहीं आया है, शिशिर तुम तीनों पे पेनाल्टी लगेगी, तुम सब लोग जो है पेस्ट्री पेस्ट्री लेके आओगे बढ़िया वाली वहां से, राइट, अच्छी सी बेकरी से। चलो एनीवेज, जोक्स अपार्ट, बाकी चीजें बाद में देखेंगे, तो अभी फिलहाल बेटा मैं यहाँ पे आज की क्लास रोकता हूँ, आपके 3 क्वेश्चन अनडिस्कस्ड रह गए हैं, राइट, ये क्वेश्चन हालांकि ईजी है, बहुत आसानी से हो जाए, मैं हिंट दे देता हूँ तुम्हें, ओरली ट्राई कर लेना बेटा, जैसे एक तो इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये अल्फा नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे पाई होना चाहिए था, मैं ओरली बता देता हूँ थोड़ा सा, इट विल हार्डली टेक 2-3 मिनट्स, देख लो, जैसे ये अल्फा, ये पाई होना चाहिए था, तो ये तुम्हारे पास हो जाता 3π, ठीक है, ये हो गया 3π। अब तुमसे पूछ क्या रहे, तुमसे पूछ रहे हैं अल्फा माइनस बीटा बाई 2, यानी जब तुम इसका हाफ लोगे तो ये हो गया पाई बाई 2 से लेके 3π/2 तक, ये कौन सा क्वाड्रेंट होता है बच्चों, सेकंड क्वाड्रेंट एंड थर्ड क्वाड्रेंट। तो एक चीज तो समझने की बात ये है कि यहाँ पे कॉस हमेशा नेगेटिव आएगा, यानी आंसर अगर मैं तुक्का भी लगाऊंगा ना तो या तो ए लगाऊंगा या फिर डी लगाऊंगा, मैं सेकंड और थर्ड तो कभी सोचूंगा भी नहीं, अगर मैं बिना क्वेश्चन किए हुए सिर्फ इतनी एनालिसिस करके तुक्का भी मारूंगा तो मेरे चांस होने की प्रोबेबिलिटी अब 1/2 हो गई, जो पहले 1/4 थी। ओके, तो ये वाली बात समझने की है, और दूसरी इसको करोगे कैसे ये बात ही बता देता हूँ, कुछ नहीं करना बेटा, इसको स्क्वायर कर लेना, ठीक है, स्क्वायर करोगे, इसको स्क्वायर करोगे, दोनों को ऐड करोगे, ठीक है, तुम्हारे पास साइन स्क्वायर अल्फा साइन स्क्वायर बीटा वाला टर्म जो आएगा उससे 2 बन जाएगा तुम्हारे पास, और 2 साइन अल्फा साइन बीटा और 2 कॉस अल्फा कॉस बीटा से तुम्हें मिलेगा क्या, कॉस अल्फा माइनस बीटा वाला टर्म, ठीक है, तो वहां से आप इस क्वेश्चन को करना करोगे तो हो जाएगा आपसे, शायद इसका आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, माइनस 3, हाँ मेरे ख्याल से इसका आंसर -3/√130 हो जाएगा, ठीक है बेटा, तो इसको ट्राई कर लेना, मुश्किल नहीं है, इससे बेहतर क्वेश्चंस आपने ऑलरेडी आज कर लिए। आयुष के 2 क्वेश्चंस थे, ये भी ओरली देख लो आयुष, राइट, स्टेप बता देता हूँ, ट्राई करना, हो गया वेरी गुड, नहीं तो पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा पूछ लेना। देखो इसमें क्या करोगे, अब ये कॉस स्क्वायर है, कॉस एक्स स्क्वायर है, राइट, अब ये जो कॉस एक्स स्क्वायर है और ये तुम्हारे पास क्या है, ये θ/2 है, अगर तुम इस एंगल को थीटा ले रहे हो तो ये क्या है, θ/2 है, तो cos x square theta by 2 के लिए तो कोई फॉर्मूला हमें हमारे पास नहीं है, लेकिन sin square theta by 2 के लिए है, we have the formula for sin square theta by 2, मैंने बार बार कहा ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, बार बार कहा, क्या 2 लगा दो ना यार, क्या है ये 1 minus cos theta नहीं है क्या, सिमिलरली ये sec square theta है, इसको तुम नीचे लाओगे तो क्या बन जाएगा, 1/cos² बन जाएगा, यानी फिर ये इसको मैं कौन सा लगा लोगे तुम, 2 cos² θ/2 लगा लोगे, इसको क्या लिखोगे, 1 plus cos theta लिख दोगे, बस सिर्फ प्रॉब्लम तुम्हें ये आएगी यहाँ पे
कि ये वाली चीज डिनोमिनेटर में जा रही है, तो उससे कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी बेटा, क्योंकि जब ये तुम इसको तुम लिख सकते हो ना 1 upon cos square by this, ठीक है, जिसको तुम अल्टीमेटली किसमें कन्वर्ट कर लोगे 1 minus cos theta 1 plus cos theta में। तो यहाँ से जब आप इसमें प्रोसीड करेंगे तो मेरे ख्याल से पता नहीं, मुझे ध्यान नहीं है, शायद ए या बी में से कोई एक आंसर होना चाहिए, यस पता नहीं, आई डोंट नो, याद नहीं आ रहा, आई डोंट रिमेम्बर द आंसर, शायद सी होगा फिर, बिकॉज बीटा स्क्वायर भी आएगा, अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर तो आएगा ही आएगा, है ना, साथ में अल्फा बीटा, शायद ये होना चाहिए, तुमने मार्क भी कर रखा है यहाँ पे, ठीक है आयुष। तो इस तरीके से ट्राई करके देखना, दैट इज द डायरेक्शन टू स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन। एक क्वेश्चन और जो आपका था वो भी कर ही देता हूँ, राइट, इसमें कुछ मत करना, इस कॉट को उठा के राइट साइड पे ले जाना, ठीक है, तो क्या बन गया, पाई बाई टू माइनस कॉट टेस, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारे पास टैन इनवर्स है और यहाँ कॉट है, इसको उधर ले गया तो क्या बन गया, कॉट इनवर्स दिस, पाई बाई टू माइनस कॉट इनवर्स क्या बन जाता है, टैन इनवर्स, तो तुम्हारे पास इधर भी टैन इनवर्स बन जाएगा, लेफ्ट साइड पे तुम्हारे पास टैन इनवर्स सही है, राइट साइड पे तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, टैन इनवर्स ऑफ 5 sec square ना 5 raised to the power, राइट, दैट मेक्स द क्वेश्चन स्लाइटली डिफरेंट, sec square y प्लस 1, राइट, प्लस 1 इधर, दोनों तरफ ये tan है, राइट, तो tan tan को आप कैंसिल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है टेकिंग tan ऑन बोथ द साइड्स, आपके पास बचता सिर्फ ये है 5 sec square y is plus 1 is equal to what, sin square theta minus 2 sin theta plus 3। अब यहाँ पे तुम्हें ये देखना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे आपके पास दो वेरिएबल्स हैं, एक तो थीटा और दूसरा वाई, ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हें थोड़ा सा ये दिमाग लगाना पड़ेगा कि क्या इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू हो सकती है, इस पर तुम्हें थोड़ा सोचना पड़ जाएगा, ठीक है, तो इसको मैं थोड़ा इजी करना चाहूंगा, जैसे मैं इसको लिखना चाहूंगा साइन थीटा माइनस 1 का होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर माइनस 2 ab प्लस बी स्क्वायर, यानी मेरे पास 2 एक रह गया, ठीक है बेटा, एक 2 रह गया, और इसको तो खैर कुछ सिंप्लीफाई कर ही नहीं सकते, ये तो जो है वो है, विच इज sec square y प्लस 1, ठीक है। अब हाँ, इसके बारे में हम कह सकते हैं कि साइन थीटा की वैल्यू माइनस 1 से प्लस 1 होती है, अगर मैं इसकी मैक्सिमम वैल्यू की बात करूं तो ये माइनस 1 पे होगी, माइनस 1 का स्क्वायर 4 यानी कि 6, यानी लेफ्ट हैंड साइड की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो कितनी होगी, 6, और अगर मैं यहाँ पे इसके देखूँ तो 5 raised to the power something, राइट, तो मैं यहाँ पे ये सोचता हूँ कि भाई sec थीटा, राइट, sec थीटा की वैल्यू शायद अगर तुम्हें ध्यान है तो ये हमेशा क्या होती है, 1 से लेके इन्फिनिटी होती है या फिर माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस 1 होती है, ठीक है, बट क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है तो ये कभी भी नहीं होगा, सिर्फ क्या होगा, सिर्फ ये होगा, राइट, तो ये चीज समझने की है कि इसकी मिनिमम वैल्यू जो होगी बेटा, मिनिमम मिनिमम कितनी होगी, 1, तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होगी, 6, आयुष बात समझ रहे हो ना, तो क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड की मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू 6 है और राइट साइड की मिनिमम वैल्यू 6 है, तो और दोनों एक्सप्रेशन मैक्सिमम क्या होंगे, इक्वेट होंगे, यानी दोनों को तुम किससे इक्वेट करोगे, 6 से इक्वेट करोगे, अगर 6 से तुम जैसे इक्वेट करते हो तुम्हें क्या पता लग गया कि साइन थीटा इज इक्वल टू माइनस 1, थीटा इज इक्वल टू माइनस 1, अगर साइन थीटा इज इक्वल टू माइनस 1 तुमने ले लिया तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, -π/2, अब यहाँ पे तुमने जैसी वैल्यू रखी तुम्हारे पास आंसर आ गया, राइट, इसका आंसर मेरे ख्याल से 1 हो जाना चाहिए, क्योंकि जैसे तुम -π/2 रखोगे ये बन गया तुम्हारा 0 और साइन ऑफ -π/2 इज -1, -1 इज +1, इज दैट फाइन आयुष, ठीक है, सो योर डाउट्स आर डन, राइट, यहाँ पे मैं रुकता हूँ, काफी डाउट्स थे आपके आज और प्रोबेबली हमने सारे क्वेश्चंस कर लिए, फिर अब कल की क्लास में मिलते हैं, ओके, यू कैन, कल नहीं, अब मंडे मिलते हैं, सी यू ऑन मंडे, बाय बाय, कीप वर्किंग हार्ड, इट वॉज अ वंडरफुल सेशन, अच्छे डाउट्स थे इसलिए सेशन लेने में मजा आया, बाय बाय बेटा।